जे तेन धूप लगे आवे तो मैं छाँव बन जावा, तेरी खुशियों के खातिर मैं सारे जग से लड़ जावा। है मेरी यही आरज़ू कि तेरा ही मैं साथ दूं, तेरा बन के रहूं सदा मैं परछावा। अगर प्यार हुआ तो शादी करोगे? किससे? मुझसे। ऐसे डायरेक्ट कौन पूछता है? कुछ दिन मिलकर बातें करके सोच समझकर चीजें करने में विश्वास नहीं रखती क्या? नहीं। चुराना मेरा जिया, हो किस लिए? तुम इतनी अच्छी हो इसलिए। क्यों अच्छी हो ये बताओ तुम। क्यों बताऊं मैं?